मैंने पूरे जंगल में सबसे अच्छे नंबर लाए थे। हर परिंदा मुझसे कहता था, राजू तू उड़ जाएगा ऊंचाइयों तक। माँ ने कहा, तूने मेहनत की है बेटे, अब तुझे कोई अच्छी घोंसला नौकरी जरूर मिलेगी। मैं हर शाख पर गया, हर घोंसले में दस्तक दी, पर जवाब मिला, अनुभव कहाँ है। पंख थक चुके थे, उम्मीदें सूख चुकी थी। मैं अकेला बैठा था, बिल्कुल अकेला। कौआ बोला, राजू जंगल की नौकरी छोड़ अपना रास्ता खुद बना। मैंने अपनी डाली पर एक सीखने का कोना बनाया, बच्चों को उड़ना सिखाने लगा। अब मैं औरों को उड़ना सिखाता हूं। वही पंख, पर अब दूसरों के लिए उड़ान है। जब जंगल ने मुझे मौका नहीं दिया तो मैंने अपना आसमान बना लिया। अच्छे नंबर हो या नहीं, नौकरी मिले या ना मिले, अपने पंख खुद फैलाओ। उड़ान तो तुम्हारी है।